अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। मैं आज आपके लिए लेके आई हूँ चिकन स्प्रिंग रोल्स की रेसिपी। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें ज़रूरत है एक प्याली उबला हुआ और रेशा किया हुआ चिकन, एक प्याली सब्ज़ प्याज बारीक कटा हुआ, इसका ऊपर वाला हिस्सा काट लें, गाजर कद्दूकश की हुई एक प्याली, बंद गोभी बारीक कटी हुई एक प्याली, शिमला मिर्च आधी प्याली बारीक कटी हुई, सब्ज़ प्याज का ऊपर वाला हिस्सा अलग से काट लें जो सफ़ेद रंग में है, आधी प्याली, लेमन जूस 2 टेबल स्पून, सोया सॉस 2 टेबल स्पून, काली मिर्च 1.5 चाय का चम्मच, नमक हस्बे जायका। इसके अलावा रोल पट्टी का एक पैकेट ले लें जो बाज़ार से बहुत आसानी से मिल जाती है। पैन में थोड़ा सा ऑयल लें और सब्ज़ प्याज का वाइट वाला हिस्सा जो हमने अलग से काटा था वो उसमें डाल दें और इसको थोड़ी देर के लिए कुक करें ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। तकरीबन 5 मिनट बाद इसमें उबला हुआ चिकन डालेंगे और उसको अच्छी तरह से पकाएंगे। अब इसके अंदर तमाम सब्जियां डाल देंगे और साथ ही लेमन जूस, सोया सॉस, नमक, मिर्च वगैरह डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और सब्जियों का पानी सूखने तक पकाएंगे। पानी खुश्क हो चुका है। अब हम इन सब्जियों को एक अलग सी डिश में निकाल लेंगे और रोल्स की फिलिंग बिल्कुल तैयार है। एक अंडा तोड़कर बीट कर लें और उसको अपने पास रखें। इसे हम रोल्स को बंद करने के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब रोल्स की फिलिंग स्टार्ट करते हैं। एक रोल पट्टी को प्लेट में रखें। थोड़ी सी फिलिंग उसके अंदर डालें। अब इसके ऊपर अंडा लगाएं और इसको बंद कर देंगे। ये हमारा रोल बिल्कुल तैयार है। रोल्स को फिल करने के बाद आप चाहें तो 2 से 3 हफ्ते के लिए फ्रीज कर सकते हैं। एक कढ़ाई में तेल को गरम करेंगे और इसमें रोल्स को डालते जाएंगे। इनका कलर गोल्डन हो चुका है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और सर्व करेंगे। वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। शुक्रिया।